क्रैपिटस या क्रैकिंग साउंड या घुटनों में से कटकट की आवाज़ आना। बहुत से लोगों को उठते समय, बैठते समय, चलते समय, सीढ़ी चढ़ते समय उनके घुटनों से जो है कटकट की आवाज़ आने लगती है। आज इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे कि क्रैकिंग साउंड जो है ये क्यों होता है, घुटने में जो कटकट की आवाज़ आती है इसका और क्या क्या कारण है, इसका लक्षण क्या है, बचाव कैसे कर सकते हैं और इसको ठीक करने की 5 ज़रूरी होम्योपैथ मेडिसिन्स के बारे में भी आपको बताया गया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रजत कुशवाहा, होम्योपैथ फिजिशियन एंड कंसल्टेंट प्रयागराज। दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए। जब आप अपने घुटने को मोड़ते हैं या सीधा करते हैं या जब आप चलते हैं, सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, उतरते हैं तो आपको कभी कभी घुटने से चटकने या कटकट की आवाज़ सुनाई देती है, जिसे क्रैकिंग साउंड या क्रैपिटस कहा जाता है। क्रैकिंग साउंड या क्रैपिटस यह लोगों को किसी भी उम्र में हो सकता है। जैसे जैसे लोगों की उम्र बढ़ती है यह और भी ज़्यादा कॉमन हो जाता है। घुटनों में क्रैकिंग साउंड पहले के समय अधिक एज में देखने को मिलता था या महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलती है। कैल्शियम की कमी होने के कारण या मेनोपॉज के टाइम में महिलाएं को इस समस्या का सामना ज़्यादा करना पड़ता है, लेकिन आज के समय यह समस्या युवाओं में भी ज़्यादा देखने को मिल रही है। यह समस्या युवाओं में अधिकतर अनियमित लाइफस्टाइल के कारण या पौष्टिक भोजन न करने के कारण ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर इसका इलाज न कराया जाए तो और भी आपको आगे गंभीर समस्या हो सकती है। आइए बात करते हैं घुटनों में जो कटकट की आवाज़ आने लगती है उसका कारण क्या क्या है। तो अगर आपके घुटने में चोट लग गई है जिसकी वजह से भी कटकट की आवाज़ आने लगेगी, अगर साइनोवियल फ्लूइड कम हो चुका है जिसकी वजह से भी यह समस्या आपको देखने को मिलेगी, कैल्शियम की कमी हो गई है जिसकी वजह से भी यह समस्या देखने को मिलती है, अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं या गलत तरीके से आप एक्सरसाइज कर रहे हैं जिसकी वजह से भी घुटनों में क्रैकिंग साउंड होने लगता है, ओल्ड एज फैक्टर भी अगर हो गया है, आपकी उम्र काफ़ी ज़्यादा हो गई है तो यह समस्या आम है, यह देखने को मिलती है, मोटापा बहुत ज़्यादा है, आपका वजन काफ़ी ज़्यादा हो चुका है जिसकी वजह से भी यह समस्या देखने को मिलती है, अगर आप प्रॉपर डाइट नहीं ले रहे हैं जिसकी वजह से भी यह समस्या देखने को मिलती है। आइए बात करते हैं जब घुटनों में क्रैकिंग साउंड होता है तो उसके साथ साथ और क्या क्या लक्षण हो सकता है। तो घुटने में जब भी आप चलेंगे तो कटकट की आवाज़ आने लगेगी, घुटने में सूजन आ जाएगी, दर्द महसूस होने लगेगा, घुटना जाम हो जाएगा, बुखार भी कभी कभी आ सकता है और आप चलने में असमर्थ हो जाएंगे। आइए बात करते हैं क्रैपिटस से बचाव कैसे कर सकते हैं। तो प्रॉपर डाइट आपको लेनी है, पानी की मात्रा आपको बढ़ा करके लेना है, डेली आपको एक्सरसाइज करना है और सही तरीके से एक्सरसाइज करना है। अगर आप मोटापे के शिकार हैं तो आपको अपना वजन मेंटेन करना है, खाने में कैल्शियम, प्रोटीन, फाइबर युक्त भोजन करना है और घुटने की मालिश करना है। आइए बात करते हैं घुटने में कटकट की आवाज़ जो आती है उसको ठीक करने की 5 जरूरी होम्योपैथ मेडिसिन्स के बारे में। तो सबसे पहले हमारी मेडिसिन आती है कॉस्टिकम। कॉस्टिकम आपको ऐसी कंडीशन पे लेना है अगर आपके घुटने में कटकट की आवाज़ हो रही है, घुटना पूरा जाम हो चुका है, मूवमेंट करने में काफ़ी तेज़ दर्द हो रहा है, चलने में दर्द हो रहा है और धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपका पैर जो है एमेसिएट हो जा रहा है, पतला होता चला जा रहा है, रात में बेचैनी के साथ दर्द आपका बढ़ जाएगा। अगर ऐसी कंडीशन बनी हुई है तो कॉस्टिकम 30 की पावर में 5 बूंद दवा 1 चम्मच पानी मिक्स करके दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम आपको लेना। नेक्स्ट हमारी मेडिसिन आती है ब्रायनिया अल्बा। ब्रायनिया आपको ऐसी कंडीशन पर लेना है अगर आपके घुटनों में सूजन आ गई है, हल्का सा भी मूवमेंट होता है तो काफ़ी ज़्यादा आपको दर्द महसूस होता है, छूने पे घुटना काफ़ी गर्म महसूस होगा और जब आप चलेंगे तो घुटने में से कटकट की आवाज़ के साथ काफ़ी ज़्यादा दर्द बना रहेगा। अगर ऐसी कंडीशन बनी हुई है तो ब्रायनिया 200 पावर में 5 बूंद दवा 1 चम्मच पानी में मिक्स करके दिन में 2 बार सुबह और शाम आपको लेना है। नेक्स्ट हमारी मेडिसिन आती है कैलकेरिया फ्लोर। कैलकेरिया फ्लोर आपको ऐसी कंडीशन पर लेना है अगर आपके घुटने की हड्डी में डिफेक्ट हो चुका है, वहाँ की जो हड्डी है काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गई है, अल्सरेशन होने लगा है, सुबह जब आप सो करके उठेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको दर्द बना रहेगा, जब आप चलेंगे तो कुछ आपको रिस्पांस मिल जाएगा, कुछ आराम मिलेगा, लेकिन फिर अगर आप लंबे समय तक चलते रहेंगे तो दर्द आपका काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर ऐसी कंडीशन आपके साथ भी बनी हुई है तो कैलकेरिया फ्लोर 6x में बायोकेमिक में 4 टैबलेट दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम आपको लेना है। नेक्स्ट हमारी मेडिसिन आती है सल्फ़र। सल्फ़र आपको ऐसे कंडीशन पर लेना है अगर आपके घुटने में काफ़ी दर्द बना हुआ है, जब आप सीढ़ी चढ़ते हैं या उतरते हैं तो घुटने में क्रैकिंग साउंड के साथ काफ़ी ज़्यादा दर्द महसूस होता है, घुटने में सूजन आ जाती है और दर्द के कारण जो पेशेंट है वो प्रॉपर सीधा खड़ा नहीं हो सकता है, उसको झुक करके खड़े रहने में ही काफ़ी ज़्यादा आराम मिल जाता है। अगर ऐसी कंडीशन बनी हुई है तो सल्फ़र 30 की पावर में 5 बूंद दवा 1 चम्मच पानी में मिक्स करके दिन में 1 बार
सुबह में केवल आपको लेना है। हमारी मेडिसिन आती है रस्टक्स। रस्टक्स आपको ऐसे कंडीशन पर लेना है अगर ठंड के समय या बरसात के समय आपके घुटनों में काफ़ी ज़्यादा दर्द बना रहता है, घुटनों में काफ़ी ज़्यादा सूजन आ गई है और जब आप चलना स्टार्ट करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होता है। उसके बाद फिर आप लगातार कंटिन्यू चलने लगते हैं तो आपको दर्द में काफ़ी आराम मिल जाता है। घुटना जब भी आप मोड़ेंगे तो वहाँ पे क्रैकिंग साउंड होने लगेगा, घुटने से कट-कट की आवाज़ आने लगेगी। अगर ऐसी कंडीशन बनी हुई है तो रस्टक्स 200 पावर में 5 बूंद दवा 1 चम्मच पानी में मिला करके दिन में 3 से 4 बार आपको लगातार लेना है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। नमस्कार।